الحمد لله رب العالمين على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد एक अहम मसाला है इसकी तरफ़ तोज्जो ना होने की वजह से नमाज ख़राब हो सकती है आइए आपसे भी अर्ज़ करता हूँ इन लजीज़ उम्मीद है इन शेव फ़ायदा होगा कि दौरान तरावी में अक्सर क्योंकि हफाज जो होते हैं वो उन्होंने कुरने पाक सुनाना होता है तो उसको जहन में रखा होता है एक रकत पढ़ने के बाद दूसरी रकत के लिए जब खड़े होते हैं तो फिर वो जहाँ से छोड़ा होता है वहाँ से शुरू कर देते हैं जैसे अगर सुन को पता है, अब सुर मुल्क शुरू करनी है तो सुर शुरू कर देंगे तबारक लदीबी मुल्क वशन कदीरदी मौत अब एकदम याद आया मैंने तो शुरु फातहा पढ़नी थी तो अब वो क्या करे और अब सुरफा फातहा उसने अगर पूरी यानी कि वो दूसरा करके यानी कि पढ़ी ना रुकू कर दिया तब क्या करना चाहिए तो इसके लिए क्या हुक्म है कि अगर फातिहा पढ़ना याद आ जाए तो अब नमाज कैसे मुकम्मल की जाए अगर याद ना आए तो फिर कैसे मुकम्मल की जाए आइए इसके बारे में कुछ फरमाते हैं अच्छा से तरावी की दूसरी रकत में सूरत से किरा शुरू कर दी और एक आयत या इससे ज़्यादा पढ़ लेने के बाद याद आ जाया। याद आ गया कि फातिहा नहीं पढ़ी तो यही हुक्म है कि शुरु फातिहा पढ़ें और फिर दोबारा सूरत मिलाएं। यानी तरावी की पहली रकात में जहां तक कुरान पाक पढ़ चुके थे इससे आगे पढ़ें और आखिर में सजदा साहब करें और अगर एक आयत की मकदार पढ़ने से पहले ही याद आ जाए तो फ़ौर शुरू फातिहा शुरू कर दें फिर सूरत मिलाएँ अलबत् इस सूरत में सजदा साहब लाजम नहीं होगा और अगर फातिहा पढ़ना याद ही ना आया इसी तरह नमाज मुकम्मल कर दी और आखिर में सईद साहब भी ना किया तो नमाज को फिर से पढ़ना वाजिब है दोबारा पढ़ना जरूरी है हाँ अगर आखिर में सईद साहब कर लिया तो नमाज दुरुस्त हो जाएगी नमाज जो है ये मुकम्मल हो गई और इसी तरह सूरफ फातिहा का पढ़ना और सूरत कि फातिहा का पढ़ना और फातिहा का पूरी सूरत से मुकदम होना वाजिब है पहले पढ़ना वाजिब है जो नमाज के वाजिबात आप पढ़ेंगे तो उसमें तो पहले शुरु फातिहा पढ़नी वाजिब उसके बाद कोई आयते तीन आयते तीन आयते जितनी एक आयती है फातह का पढ़ना ये वाजिब है और फातिहा की बजाय भूले से सूरत से किरा शुरू कर दी तो याद आने पर सुर फातिहा पढ़े अगर आयत की मकदार तिलावत कर चुका हो तो आखिर में सईद साहब भी करे और अब्दुलमख्तार में है कि बोले से अगर किसी सूरत का एक हरब भी पढ़ लिया फिर याद आ जाए तो शुरू आते पढ़े फिर सूरत मिलाए और इस पर सैदा साहब लाजिम है इसी तरह अल्लाह का भला करे सदरश्रिया बदर तरीक़ा बफ्तीमजदली आदमी रम्ता आपसे इसी तरह का एक सवाल हुआ कि जिसका खुलासा यह है कि इमाम ने भूल कर सूरफ फातह से पहले यूसफ बल्ला ही पढ़ लिया फिर याद आने पर खुद ही सुरफा फात्या पढ़कर सूरत मिलाई और नमाज मुकम्मल कर ली तो क्या सईदा साहब वाजिब होगा आपसे सवाल हुआ तो आपने जो जवाब इर्शाद फरमाया आइए वो भी समाज फरमा लीजिए आप ने जवाब इर्शाद फरमाया फकत इतना पढ़ने से सईदा साहब वाजिब नहीं होगा हाँ अगर एक आयत पढ़ लेता तो सैदा साहब वाजिब हो जाता और बाद आयमा ने फरमाया है कि एक हरफ का पढ़ना भी मोजिब सैदा साहब है लेकिन आप फरमाते मगर सही यह है कि हरफ से मुराद जिससे एक रुकन अदा हो जाता हो यानी एक आए तो इससे कम में सैदा साहब वाजिब नहीं अमज़दिया दो सफा नंबर दो सौ उनानवे दो सौ उनासी और ज़िल्द नंबर एक ए, मकतबा रजविया कराची से ये छपी है और सदरशरिया तरीका मुफ्ती अमजदली आदमी रहा तहार शरियात में लिखते हैं अगर साहवन वाजिब तर्क हुआ और सज सजा साहब ना किया जब भी यादा वाजिब है यानी दोबारा नमाज पढ़नी पड़ेगी और मजीद आगे यानी कि लिखते हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ना भी भूल गया और सूरत शुरू कर ली और आयत के पढ़ ली अब याद आया तो अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ ले और पढ़कर सूरत पूरी यानी कि पूरी करे मुकम्मल करे और सईदा साहब वाजिब करे इसके ऊपर सईदा साहब वाजिब हो गया है यूं ही अगर सूरत के पढ़ने के बाद या रुकू में या रुकू से खड़े होने के बाद याद आया तो फिर अल्हम्दुलिल्लाह पढ़कर सूरत पढ़े और रुकू का इआदा करे सईदा साहब करे तो इसके लिए यानी कि अगर तरावी में खड़े हों या तरावी पढ़ाने लगे तो ये मसाला जो है ये जेन नशीन कर लेना चाहिए ताकि हमारी नमाज जो है वो दुरुस्त हो सके तो अल्लाह पाक से दुआ करता हूँ कि ये मसाला भी हमें समझने की अमल करके दूसरों तक पहुँचाने की तौफीक अता फरमाए आमीन بجاه النبي الامين صلى الله عليه وسلم